Spread your wings and fly, go! सो हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टू आवर गेमिंग चैनल रिवेंज गेमिंग जोन। आई विश आप सभी लोग खुश रहिए, मस्त रहे और व्यस्त रहिए। सो फ्रेंड्स, जैसा कि आपके भाई ने आपको नाइट में ही अपडेट दे दिया था, टू नाइट का अपडेट, कि हमें जो वेक्टर गन की स्किन है वो हमें नेक्स्ट जो हमारा वेब इवेंट होने वाला है, तो जैसा इंटरफेस मैंने आप सभी को दिखाया था सेम उसे इंटरफेस में देखने के लिए मिल चुके थे। इस बात में यार लाइक करना बनता है वीडियो को। तो अब आज की वीडियो पर मैं बताने वाला हूँ कि हमारा नेक्स्ट डायमंड रॉयल कौन सा होने वाला है। तो फ्रेंड, जैसा कि अभी आप जानते हैं कि अभी हमारा करंट में चल रहा है वाइल्ड फायर वेगाबॉन्ड का हमारा डायमंड रॉयल चल रहा है। तो बहुत से लोग इस डायमंड रॉयल को निकाल चुके होंगे, तो उनको ये डायमंड रॉयल अभी तक के डायमंड रॉयल में बहुत ही अच्छा देखने के लिए मिला है, क्योंकि इसके जो एनिमेशन की बात करें बहुत ही यूनिक सा इसका एनिमेशन हमें देखने के लिए मिला है। तो अब इसका जो डायमंड रॉयल, तो ये हमारा कुछ दिन बाद हमें जाने वाला है। तो अब हमारा जो न्यू डायमंड रॉयल है वो कौन सा देखने के लिए मिल जाएगा। तो फ्रेंड, हमें डायमंड रॉयल देखने के लिए मिल चुका है इसी का प्यार। अब इस डायमंड रॉयल को, इस बंडल का प्यार बोलिए, इसकी गर्लफ्रेंड बोलिए, वाइफ बोलिए, जो आपको बोलना हो वो बोल सकते हैं, क्योंकि जो डायमंड रॉयल अभी करंट में हमारा चल रहा है सेम उसी तरह के इंटरफेस में हमें ये जो न्यू डायमंड रॉयल है फीमेल का देखने के लिए मिल जाएगा। और इसकी एनिमेशन की बात करें तो जैसा डायमंड रॉयल हमारा मेल का है सेम उसी तरह के एनिमेशन में ये फीमेल का भी डायमंड रॉयल देखने में लग रहा है। और अगर इसकी बात करें जो मेल के डायमंड रॉयल के जो सूट है उसमें हमें फायर का एनिमेशन देखने के लिए मिल रहा है, सेम फीमेल के बंडल में भी फायर का एनिमेशन देखने के लिए मिल रहा है। और इसकी लुक वाइज बात करें तो टॉप टू बॉटम इसके हेयर की बात और इसके जो नीचे वाला पैंट है, तो ये दो के दोनों मुझे देखने में बहुत ही अच्छे लगे हैं। और इसका जो ऊपर का जो टॉप है तो वो मुझे कुछ खास देखने में नहीं लगा है। तो फ्रेंड, आपका भाई है यार, आपको हमेशा कन्फर्म ही अपडेट देता है, और जो अपडेट देता है वो हमें इंडियन सर्वर पर देखने के में तुरंत मिल जाते हैं। तो फ्रेंड, अगर आप चैनल पर नए हैं तो यार सब्सक्राइब कर लीजिए, वीडियो भी लाइक कर दीजिए, अपने फ्रेंड लोगों के साथ भी शेयर कर दीजिए, क्योंकि जल्द ही हमें जितने भी एनिमेशन है और जितने भी न्यू अपडेट है वो हमें देखने में मिल जाएंगे। तो फ्रेंड, बाय बाय, टाटा। आप सभी के साथ फिर से मुलाकात होगी एक न्यू इंटरेस्टिंग वीडियो के साथ। मैं चलता हूँ, अपना ख्याल रखना और अपनी फैमिली का भी ख्याल रखना। पहली बार वो कह रहे हैं कि भाई मजा आया, और मैं ये जो मजा है हिंदुस्तान के हर व्यक्ति को देना चाहता हूं।